बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट भयंकर कालबैशाखी येलो वार्निंग 24 घंटा मध्य 12 जिले में कालबैशाखी जनित झड़ वर्षा संभावना जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे संप्रति राज्य में मौसमी प्रभाव दुर्बल स्थिति रही फल राज्य में बड़ वर्षार संभावना था बेले आसंता 2 तारिख बेलू आउ एक लघुचाप सृष्टि होवार संभावना रही आउपटे आगामी 24 घंटा मध्य अर्थात आज राति सुधा उत्तर दक्षिण ओडिशार 12टी जिले में कालबैशाखी जनित झड़ बात्यार संभावना रही पाणीपाग विभाग। तेज अपराह्न एक सतर्क सूचना जारी करी भारतीय पाणीपाग विभाग भुवनेश्वर स्थित आंचलिक केन्द्र यह सूचना देइछे। जारी सतर्क सूचना अनुसार आसंता 24 घंटा मध्य अर्थात आज राति सुधा 12टी जिले में भयंकर कालबैशाखी जनित झड़ बात्यार संभावना रही यही समय मध्य राज्यर मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर भद्रक गंजाम गजपति कंधमाल कलाहांडी रायगड़ा नवरंगपुर मालकानगिरी और कोरापुट प्रभृति 12टी जिलार गोटे 2टी स्थान में कालबैशाखी जनित झड़ बात्या और वज्रपात होवार संभावना रही है। दृष्टि रखी यह समस्त जिला को हलदिया चेतावनी बा येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। अन्यपक्षे ट्विन सिटी कटक और भुवनेश्वर समेत यार पार्श्ववर्ती अंचल में आज सकाळु सकाळु आकाश आंशिक मेघाच्छन्न रही तेज ट्विन सिटीर कटक में पाग सुखिला रहिबो किंतु भुवनेश्वर में अपराह्न राति सुधा वज्रपात सहित असराए 2 असराए हालुका वर्षा होवार संभावना रही भुवनेश्वर स्थित आंचलिक केन्द्र पक्षरु जारी एक सतर्क सूचना कहुଯାଇଛି।